आज मैं आपको अंतरिक्ष की कुछ ऐसी आवाजें सुनाने वाला हूँ जिसे आपने कभी नहीं सुना होगा और हमारी अर्थ की आवाज सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। सबसे पहले सन साउंड। अब बारी है ब्लैक होल साउंड की। और लास्ट में आता है हमारी अर्थ का साउंड। आपको सबसे अच्छी कौन सी आवाज लगी मुझे कमेंट में बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने